दोस्तों, जब इंसान मरने के बाद इस दुनिया से चला जाता है तो आसमान से उसके लिए आवाज आती है। उस आवाज को केवल वही इंसान सुन पाता है जो इस दुनिया से चला जाता है। और आसमान से आवाज आती है, ए आदम के बेटे, तुमने दुनिया को छोड़ा या दुनिया ने तुमको छोड़ दिया। ए आदम के बेटे, दुनिया ने तुमको खुश रखा या दुनिया को तुमने खुश रखा। ए आदम के बेटे, तुमने दुनिया को कमाया या दुनिया ने तुमको कमाया। और जब मुर्दा को गुस्ल दिया जाता है तो फिर आसमान से आवाज आती है और आवाज यह होती है, ए आदम के बेटे, अब तू कमजोर हो गया है, अब तेरा जोर कहां गया। ए आदम के बेटे, अब तू बोलता नहीं, अब तेरी बातें कहां हैं। ए आदम के बेटे, अब तू अकेला है, तेरे साथी कहां हैं। और जब मुर्दा को कफन पहराया जाता है तो फिर आसमान से फिर आवाज आती है, ए आदम के बेटे, अब तू सफर में खाली हाथ चला है, तू अब दुनिया में कभी नहीं आएगा, अब तू एक खौफनाक घर में चला है। दोस्तों, इस बात को सुनकर यकीनन आप रो दिए होंगे। अल्लाह की कसम, वह दिन दूर नहीं जब हमें भी इस दुनिया से इसी तरह जाना होगा और हमें भी आसमान से आवाज आएगी। अगर हम अल्लाह के रास्ते में जिंदगी बसर कर गए तो यह अच्छा होगा, नहीं तो हमारा हाल भी इन्हीं जैसा होगा और इसी तरह हमारे पास बुलंद आवाज में आवाज आएगी। दोस्तों, जमीन इंसान को अल्लाह के हुक्म से रोजी देती है, लेकिन जब वह इंसान मरता है तो वह जमीन इंसान को अपनी रोजी बना लेती है। परिंदा जिंदा हो तो वह चींटियां खा जाते हैं, मगर जब परिंदा मर जाता है तो चींटियां उसको खा जाती हैं। वक्त कभी भी बदल सकता है, इसलिए देखा जाए तो एक दरख्त से 1000 माचिस की तिलियां बन सकती हैं, मगर एक माचिस की तीली लाखों पेड़ों को जला सकती है। इसलिए जिंदगी में किसी को मत सताना। हो सकता है उस वक्त तुम ताकतवर हो और वक्त आपसे ज्यादा ताकतवर है, वह कभी भी पलटी मार सकता है, इसलिए किसी की आत्मा को नहीं सताना चाहिए। अल्लाह की कसम, अगर हम किसी गरीब को सताएंगे उसका जवाब देना होगा। अब्बू हुरैरा रिवायत करते हैं कि हुजूर पाक ने इरशाद फरमाया कि तुम शहीद किसको समझते हो। लोगों ने जवाब दिया, अल्लाह के रास्ते में मारा जाना शहादत है हुजूर। पाक ने फरमाया, फिर तो मेरी उम्मत में बहुत कम शहीद होंगे। फिर आपने फरमाया, नहीं, ऐसी बात नहीं है, जो अल्लाह के रास्ते में मर जाए वह भी शहीद है और जो पेट की बीमारी में मरे वह भी शहीद है। और जब तुम अल्लाह ताला की नाफरमानी करोगे, अल्लाह ताला के लाडले रसूल की सुन्नतों को छोड़ोगे, अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते को छोड़ोगे, तो जरूर तुम्हारे ऊपर अल्लाह ताला की तरफ से अजाब नाजिल हो सकता है। और हुजूर पाक तो जब बादलों को गरजते हुए देखते या फिर आंधियों को आते देखते तो मस्जिद में तशरीफ ले जाते, कहीं अल्लाह ताला का अजाब ना आ जाए। और